अपने मायके चली जाती है, नैहर चली जाती है, तो ससुराल में पहुंचते हैं सनी देओल, बात करते हैं बाबूजी से सनी देओल। बाबूजी, बाबूजी मैं बदल गया हूँ, अब मैं सारे बुरे काम छोड़ दिए हैं, अब मैं भट्टा पेटा पाता हूँ बाबूजी। काजल, काजल बताओ ना बाबूजी से। काजल संदोला गरमा जाला। ओए काजल, क्यों झूठ बोल रही है? क्यों खिलाड़ी से रोटी बोल के खिलाई? क्यों पर्दा आके रात में बुलाई? ताकि आज का सुबह तुम किसी और की बनना चाहती हो? नहीं काजल नहीं, तुमसे मेरे आया और किसी के नहीं हो सकते। अगर हम दोनों के बीच कोई आए तो समझो मैं अंडा काट दूंगा काजल, भूत कर दूंगा, मैं ना रख दूंगा काजल। एक ताली बजा दीजिएगा। तमाम आर्टिस्टों के बाद सुनाएंगे अमिशपुरी से लेकर के डैनी से लेकर के मिथुन से लेकर तमाम आर्टिस्टों के बाद आप सभी के बीच में रूबरू कराऊंगा। आइए मैं चाहता हूँ डांस की दुनिया में लेकर चलूंगा और बीच बीच में आप सभी को हर कलाकारों की मिमिक्री 2-4-10 कलाकारों की मिमिक्री आप सभी के बीच जरूर सुनाऊंगा साहब। और मैं चाहता हूँ कि जितने हमारे बीच ऑडियंस, जितने हमारे पिता समान हमारे बुजुर्ग पिताजी हमारे बीच आए हैं और जितनी माताएं बहनें आई हैं, मैं चाहूंगा अपने कलाकारी के माध्यम से सभी के दिलों में एक अपना नाम और